नमस्कार, मैं हूं संगीता राय। पूर्वांचल एक्सप्रेस न्यूज के इस वेब पोर्टल पर आपका स्वागत है। आइए देखते हैं इस वक्त की बड़ी खबर। डीएवी डिग्री कॉलेज का नजारा उस वक्त देखने लायक था जब मतदाताओं को जागरूक करने के लिए जिलाधिकारी आजमगढ़ शिवाकांत द्विवेदी, पुलिस अधीक्षक ग्रामीण नरेंद्र प्रताप सिंह, पुलिस अधीक्षक शहर कमलेश बहादुर सहित कई प्रशासनिक अधिकारी मैदान में पतंगबाजी करते नजर आए। दरअसल राष्ट्रीय आयोग के निर्देश पर 25 जनवरी को धूमधाम से 9वें राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाना है, जिसको लेकर के प्रशासन काफी जागरूक दिख रहा है। जिलाधिकारी से जब हमने पूछा कि आखिर एक मत का उपयोग क्या है, तो उन्होंने बताया अपने मत के अधिकार का प्रयोग सभी को करना चाहिए, क्योंकि उस मत के अधिकार से वह 5 साल तक अपने सरकार को चुनते हैं, जिसके जरिए उन लोगों को शासन प्रशासन की योजनाओं का लाभ मिलता है। ये मत की कीमत बहुत बड़ी है जो संविधान हर नागरिक को देता है, इसलिए हर नागरिक का कर्तव्य है, जो वोटर है उसे अपना मतदान करना चाहिए। मतदाताओं में अपने वोटिंग राइट्स के बारे में जागरूक बनाने के लिए अभियान चल रहा है और आप जानते हैं 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे है। उससे पहले बहुत सारे कार्यक्रम हैं। एक रेगुलर तौर पर भी हमारी ELC चल रही हैं, स्कूल्स में चल रही हैं और समय समय पर कार्यक्रम कराया जा रहा है। इस सप्ताह विशेष करके चल रहा है। अभी आने वाले दिन में कई प्रतियोगिताएं हैं, जैसे पेंटिंग प्रतियोगिता है और ह्यूमन चेन बनाना है। लोगों को जागरूक बनाने के लिए झांकियां 24 तारीख को निकाली जाएंगी हर स्कूल द्वारा, जो मतदान के इर्द गिर्द यानी मतदान के ही बिंदु को फोकस करेंगे, उन्हें हाईलाइट करेंगे। उद्देश्य है लोगों के बीच ये जागरूकता लाना कि अपना मत डालें, वोट प्रतिशत हाई रहे, कम न हो और लोग 5 साल के इस अवसर का भरपूर उपयोग करें। जिलाधिकारी ने कहा कि जिस किसी व्यक्ति की उम्र 18 साल से ऊपर है वह अपना वोट स्वेच्छा से दे सकता है और किसी भी उम्मीदवार को दे सकता है। उन्होंने कहा कि मतदान के दिन अभी भी लगभग 40% वोटर बूथ पर नहीं जाते हैं, उन्हें मतदान के लिए आगे आने की जरूरत है। वहीं एडीएम प्रशासन और उप जिला निर्वाचन अधिकारी नरेंद्र सिंह व DDO प्रभारी रविशंकर राय को निर्देशित किया कि जो अधिकारी पतंग उत्सव में अनुपस्थित हैं उनकी सूची शाम तक उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। अनुपस्थित अधिकारियों के खिलाफ अनिवार्य रूप से कार्रवाई की जाएगी। मतदाता जागरूकता के लिए विभिन्न कार्यक्रम जनपद में चलाए जा रहे हैं। माननीय आयोग ने निर्देश दिए हैं कि स्कूलों में लिटरेसी क्लब चलाए जा रहे हैं और चुनाव पाठशालाएं चलाई जा रही हैं। इसके अलावा आज यह कार्यक्रम काइटिंग का किया गया, जिसमें तमाम नागरिक यहाँ उपस्थित हैं। लगभग 250-300 लोग आ चुके हैं और अभी भी आ रहे हैं। इसका पर्पज यह है लोगों में जागरूकता फैलाना, जैसे कि मतदाता अपना वोट डालें। आप देख रहे हैं कि वोट प्रतिशत हमारे यहाँ कम हो रहा है, इसको बढ़ाने की ज़रूरत है और ये तब तक नहीं बढ़ेगा जब तक कि सब लोग अपना मत डालने समय पर नहीं पहुँचेंगे। ये तो सामान्य बात है कि अनुशासनहीनता है, बहुत सारे लोग आना चाहिए तो नहीं आए हैं, दैट इज डिफरेंट इशू। बट यहाँ पर जितने लोग हैं वो पर्याप्त हैं और अभी भी शहर के लोग आ रहे हैं। हमें तो मतदाताओं के बीच ये बात पहुँचानी है तो अपने मताधिकार का प्रयोग करें। देखिए, जागरूकता हम वोटर्स लिटरेसी करा रहे हैं, यानी कि मतदाताओं को जागरूक बना रहे हैं कि अपना मताधिकार का प्रयोग करें। जहां मताधिकार वोट डालने का है वहीं ये भी मताधिकार माननीय आयोग ने दे दिया है, जो किसी भी प्रत्याशी वोट न डाले। सिंपल बात है, यही नोटा है। उसके बारे में भी लोगों को बताया गया है और बताया जा रहा है। लाइफलाइन फाउंडेशन और आकांक्षा समिति के सहयोग से यह मतदाता जागरूकता दिवस लोगों के बीच चर्चा का केंद्र बना रहा। DAV कॉलेज में जब पतंगबाजी शुरू हुई तो लोगों की भीड़ देखने ही लायक थी। इतना ही नहीं, पूरे नज़ारे को कवर करने के लिए ड्रोन कैमरे भी लगे हुए थे। कार्यक्रम के अंत में लाइफलाइन फाउंडेशन के डायरेक्टर डॉक्टर पीयूष कुमार सिंह ने लोगों का आभार व्यक्त करते हुए पतंग महोत्सव में आए लोगों को धन्यवाद दिया और उन्होंने लोगों से अपील की कि मतदाता जागरूकता अभियान में लोग बढ़ चढ़कर भागीदारी लें और सबसे बड़ी बात कि आने वाले चुनाव में अपने मत का प्रयोग जरूर करें। देखिए, हमारे माननीय लोकप्रिय जिलाधिकारी महोदय हमारे बीच उपस्थित हो चुके हैं, जिनकी प्रेरणा से आज का ये कार्यक्रम
आप सभी के बीच रखा गया है। आप सबसे अनुरोध है कि सब लोग आकर बैठ जाएं, स्थान ले लें। बच्चे दौड़िए मत, आप लोग